मैं संजय कुमार और संजय मैक्सटेक में आपका स्वागत है। आप सभी को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। आइए आज मैं बताने वाला हूँ, यह एक 4 इंची ग्राइंडर है और इसकी बेरिंग ख़राब हो चुकी है, जो कि चलाने के बाद बहुत तेज़ आवाज़ कर रहा है। तो मैं इसकी बेरिंग कैसे बदलते हैं मैं आपको इसको अभी दिखाने वाला हूँ। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले इसके हम कार्बन निकालते हैं और कार्बन निकालने के लिए इसका बैक साइड का स्विच कवर होता है, उसको हम बाहर निकाल लेते हैं। देखिए, हमारे पेंच हमने निकाल दिए हैं और उसके बाद इस कैप को भी बाहर निकाल लिया है। और अभी हम ये कार्बन निकालना है, तो इसके लिए कार्बन के कैप को बाहर निकालना पड़ेगा। देखिए, अभी हमने कार्बन के जो कैप लगे होते हैं उनको भी बाहर निकाल लिया है। इसको हम कमानी को पीछे करके आराम से कार्बन को बाहर निकाल लेते हैं। देखिए, इसको हमने निकाल लिया है और इस सेकंड कार्बन को भी हम कमानी पीछे करके आराम से बाहर निकाल लेते। देखिए, निकल गया है। तो ये दोनों कार्बन निकल चुके हैं और अब हम आगे वाले गियर वाले नट निकालते हैं। चारों पैच निकाल लिए हैं। आइए इसको हम निकालते हैं बाहर। देखिए, इसको बाहर हमने निकाल लिया है और अभी हम पैच इसकी मदद से आर्मेचर को बाहर निकालते हैं। ये हमारा आर्मेचर बाहर आ चुका है। देखिए, हमें ये वाली मेन बेरिंग को चेंज करना है। तो आइए हम इसको चेंज करना बताते हैं। दोस्तों, इसकी बेरिंग कैसे बदलते हैं देखिए। आइए, आर्मेचर का ये नट निकाल लिया, इसकी एक गिरारी निकाल लेते हैं। इसके देखते हैं गिरारी एकदम सही है और इसको हम पेंचकस की मदद से निकाल लेते हैं। देखिए, आप पुलर की मदद से हम अपने बेरिंग को निकाल लेते हैं और ये बेरिंग निकल चुकी है। देखिए, बेरिंग निकल चुकी है। ये देखिए आप, इसको हम साफ कर लेते हैं। देखिए, इसमें ये नई बेरिंग लगाते हैं। इसके लिए सबसे पहले इस कैप को लगा देते हैं और इस बेरिंग को पुश कर दिया। पुश करने के बाद पाइप को इसको ठोक लेते हैं। लगाते हैं। और अभी नट फिट करते हैं। हमने टाइट कर दिया है। ये हमारी बेरिंग रेडी हो चुकी है। ये हमारी पीछे वाली बेरिंग है, छोटी वाली। इस पर ये रबड़ का कैप लगा होता है, इसको हम लगा देते हैं और इसको लगा देने के बाद इसमें बेरिंग टूटा था, इसको हम ठोक के देख लेते हैं इसमें कहीं बेरिंग का कोई पार्ट्स तो नहीं रह गया है। क्या है कि इसकी बहुत छोटी छोटी गोलियां होती हैं जो कहीं फंस जाती हैं और जिससे ये हमारे आर्मेचर को या फील्ड को नुकसान पहुंचा सकती हैं। तो आइए हम इसको लगा देते हैं।
इसको हम चला के भी देख लेते हैं। देखिए हमें स्मूथ चल रहा है। और हम इस कैप को लगा देते हैं। कैप लग गया, उसके बाद इसके जो पैच है हम पैच को लगा देते हैं। और इसके हम चारों जो पैच हैं इनको अच्छी तरह से टाइट कर देते हैं। देखिए हमने इसको टाइट कर दिया है। और टाइट होने के बाद हम इसको फिर से गिरारी चला के देख लेते हैं। देखिए आप स्मूथ घूम रही है, जूम करके दिखाइए, स्मूथ घूम रही है। उसके बाद ये देखिए हमने इसमें हल्का सा ग्रीस लगा दिया है। इसमें ग्रीस तो पहले से था। और हम इसको कैप को लगा देते हैं। इसके ये 4 पैच हैं, इन पैचों को टाइट कर देते हैं। देखिए हमने चारों पैचों को टाइट कर दिया है। उसको हम इसको चला के देख लेते हैं, एकदम सही चल रहा है। आइए हम इसके कार्बन लगा देते हैं। तो कार्बन लगाने के सबसे पहले स्प्रिंग को ऊपर ऐसे उठा लेते हैं और कार्बन को अंदर लगा करके सही से इसको दाब लगा देते हैं। ये देखिए दूसरा कार्बन भी है, इसको हम लगा करके देखिए आप, इसको भी हमने सही से लगा दिया है। और हम इसके कैप को लगा देते हैं। ये हमने पीछे वाले कैप के दोनों नट टाइट कर देते हैं। ये हमने टाइट कर दिया है। कार्बन होल्डर के ऊपर जो कैप लगे हैं इनको टाइट कर लेते हैं। ये अपना ग्राइंडर मैंने सीरीज पर चेक किया और इसके बाद मैं डायरेक्ट लाइट लगा। तो आप मेरा वीडियो देख करके इसकी बेरिंग आप घर पर ही आसानी से बदल सकते हैं और मार्केट में जाकर लुटने से बच सकते हैं। और प्लीज़ अगर आपको ऐसा लगता है कि आप मेरा वीडियो देख करके कुछ आपको नॉलेज मिलती है, आपको वास्तव में कुछ ज्ञान होता है, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि जो आने वाली वीडियो हैं वो आप तक पहुंच जाएंगे और आपको इसी प्रकार के नॉलेज से भरी हुई वीडियो देखने को मिलेंगे। आपको वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।